આ પ્રોગ્રામના પ્રાયોજક છે નીલકંઠ પતંગ હોટલ. નમસ્કાર દર્શકો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ. અંતરંગ દર્શક મિત્રો, આજે એક બહુ જ ખૂબસૂરત ચહેરો, ખૂબસૂરત પર્સનાલિટીને આપની સાથે મળવા જઈ રહ્યા છે. અત્યાર સુધીના શોઝની અંદર આપે હિન્દુસ્તાનના અલગ અલગ સેલિબ્રિટીઝ સાથેની મુલાકાત, અંતરંગ વાતો જોયેલી છે, પરંતુ આજે વાત કરવાના છે આપણે સાઉથની એક એવી હિરોઈન, ચુલબુલી હિરોઈન, બ્યુટીફુલ હિરોઈન. હિરોઈન સાથે વાત કરવાની મજા તો સ્વાભાવિકપણે આવે જ, પરંતુ આ હિરોઈનમાં ખાસિયત એ છે કે આ હિરોઈનની સરનેમ હવે તે ઓળખાય છે પટેલના નામથી. ફ્રેન્ડ, સીધો ઇન્ટ્રોડ્યુસ કરાવી દઉં છું, માન્યા નાયડુ, બટ નાવ માન્યા પટેલ. માન્યાજી, આપકા સ્વાગત હે કાર્યક્રમ. થેન્ક યુ. માન્યાજી, સબસે પહેલે તો પૂછના ચાહુંગા, યે નાયડુ મેં સે સીધા પટેલ કહાં સે શુરૂ, કહાં સે હુઆ થા યે? મુજે નહીં માલૂમ હુઆ. એક્ચ્યુઅલી મેં એટલાન્ટા ગઈ થી એક ચર્ચ ચેરિટી ફંક્શન કે લિયે, ઓર વહાં સત્ય પટેલ સે મુલાકાત હુઈ, તો બસ બાતો બાતો મેં ઇતના પ્યાર હો ગયા ઉનસે કી ઉન્હોને પ્રપોઝ કી ઓર નાયડુ સે પટેલ હો ગયા. અચ્છા, નાયડુ સે પટેલ હો ગયા. લેકિન જ્યાદાતર યે દેખા જાતા હે કી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ મેં જો હિરોઈન હોતી હે વો ચાહતી હે કે મેં કહીં વક્ત જાને કે બાદ શાદી કરું, જલ્દી નહીં કરતી હે. આપને ક્યા દેખા ઉનમે કે આપને કેરિયર કો બોલા કે નહીં શાદી તો કર લેના હે પહેલે, બાદ મેં કેરિયર ભી ચાલુ રહેગા? કેરિયર તો મેં 10 સાલ સે મૂવીઝ કર રહી થી, મેં જબ સે મેં 14-15 યર્સ કી થી તબ સે મૂવીઝ કર રહી થી, તો આઈ ઓર સબ લેંગ્વેજ મેં ભી કર ચુકી થી. લેકિન મુજે એસા લડકા તો મેં કહીં નહીં દેખી થી, ક્યોંકિ જો અમેરિકા મેં પલા બડા હૈ ફિર ભી બહોત સ્પિરિચ્યુઆલિટી થા ઉનમે, ઉનમે ગુરુજી કા રેસ્પેક્ટ થા, ફિર ભગવદ્ ગીતા કો પઢે થે, તો એસા લડકા મેં ઇન્ડિયા મેં ભી નહીં દેખી. તો મેં સોચી એ લડકા તો નહીં મિલેગા બાર બાર, તો મેં સોચી ફિલ્મ તો આતે જાતે રહેંગે, તો એસા સત્ય લડકા નહીં મિલેગા બાદ મેં, પહેલે પહેલે ઉસકો પકડ લો. ઓકે ઓકે ઓકે. પકડને કી બાત આઈ તો પહેલી ફિલ્મ કેસે પકડી થી ઓર ફિલ્મ વાલો ને આપકો કેસે પકડા થા પહેલી બાર? પહેલી બાર એક્ચ્યુઅલી શ્રી કુમરન સિલ્ક્સ બોલ કે બહુ ફેમસ શોરૂમ હે, સિલ્ક સારી કા શોરૂમ ચેન્નાઈ મેં, તો વો પ્રોપ્રાઇટર મેરે ડેડી કે બહુ ક્લોઝ ફ્રેન્ડ હૈ, તો ઉન્હોને મુજે મેં સ્કૂલ મેં થી તો દિવાળી કે સાડી કે લિયે સિલ્ક સાડી કા મોડલિંગ કરને કે લિયે હી ગેવ મી એન ઓફર, તો વો ઓફર વો પૂરા લાઈફ સાઇઝ કે પોર્ટ્રેટ્સ પૂરે ચેન્નાઈ મેં લગે થે, તો YVS ચૌધરી બોલ કે એક બહુ હી ફેમસ ડાયરેક્ટર હે તેલુગુ કે, તો ઉન્હોને નાગાર્જુન કે સાથ પહેલી ફિલ્મ કા બ્રેક દિયા, તો ઉન્હોને પૂછા આકે કે આપ ફિલ્મ મેં ઇન્ટરેસ્ટેડ હે? પહેલે તો મેને બોલા કે નહીં, મેં તો પઢ રહી થી, સ્કૂલ મેં પઢ રહી થી, આઈ વોઝ નોટ સો ઇન્ટરેસ્ટેડ ઇન ફિલ્મ, લેકિન ઉન્હોને દે ફોર્સ મી ટુ ડુ ધ ફિલ્મ, તો બાદ મેં આઈ વોઝ લાઈક ઓકે નાગાર્જુન હીરો હે, રવિ તેજા કે સાથ કેરેક્ટર હે, તો અચ્છા મૂવી થા, બિગ બેનર થા, તો મેં સોચી ઠીક હે કર લે. માનિયાજી, પહેલી હી મૂવી બ્રેક ઓર વો ભી નાગાર્જુન કે સાથ, ના બોલને કા સવાલ હી નહીં આતા. અભી અભી માલૂમ હોતા હે, લેકિન તો તબ તો છોટી થી, તો હા હા, તો ના બોલને કા સવાલ હી નહીં આતા હે. ક્યા થા વો ફર્સ્ટ એક્સપિરિયન્સ? ક્યા ઇસસે પહેલે આપને એક્ટિંગ કિયા, કોઈ ઓર ટ્રેનિંગ લિયા થે, યા તો સીધા બિકોઝ ઓફ યોર ગુડ લુક, બ્યુટીફુલ લુક કે હિસાબ સે આપકો અપ્રોચ કિયા ગયા થા? બિકોઝ મોડલિંગ મેં કહીં ડાયલોગ ડિલિવરીઝ નહીં આતી, ના એક્ટિંગ આતી હે, જસ્ટ સ્ટીલ ફોટોગ્રાફ્સ કે લિયે અચ્છા સા લુક હોના ચાહિયે, કવ હોને ચાહિયે. નાઉ એક્ટિંગ મેં પહેલા કદમ, કહીં ડાંટ ભી ખાઈ હોગી ડિરેક્ટર? બહોત બહોત ડાંટ ખાઈ. તો મેં પહેલી યા લુક્સ તો દેખ કે, ક્યોંકિ ફોટોઝ દેખ કે મુજે ઓફર મિલા થા, તો ઉનકો વૈસા જૈસા લુક ચાહિયે થા, ઇન્ડિયન ટાઈપ ઓફ લુક, વો તો લુક્સ કે વજહ સે મિલા ઓફર. લેકિન પહેલે જબ શૂટિંગ કરી હતી તો એક્ટિંગ કા બિલકુલ હી એક્સપિરિયન્સ નહીં થા, એન્ડ માય એક તો ચુલબુલે સીન્સ તો ચલે, ઇટ વોઝ ઓકે, ક્યોંકિ મેં નોર્મલી નેચર મેં બહુ ચુલબુલી હું, એક્ટિવ હું, આઈ મીન કૂદના ફિરના વો સબ ઠીક થા, વો સબ એક્ટિંગ ઠીક ચલા. લેકિન રોને ધોને કે સીન્સ પે જબ આયે, દેન આઈ વોઝ લાઈક રિયલી નર્વસ, ક્યોંકિ મેં ગ્લિઝરિન આંખો મેં ડાલે તો ભી રો નહીં સકી. એક એસા ઇન્સિડન્ટ મેં બતાઉં, નાગાર્જુન થે, રવિ તેજા થા સાથ મેં, ઓર મુજે ભાગ કે જાકે નાગાર્જુન કો પકડ કે રોના થા, ક્યોંકિ વો મેરે લવર કો માર રહે થે, તો મુજે પકડ કે રોના થા ઉનકો.
तो कितना भी ग्लिसरीन डाले, मैं तो और छोटी भी थी, उम्र छोटी भी थी, कभी एक्सपीरियंस नहीं था, तो ग्लिसरीन डाले तो मैं हंस के बोल रही थी जल रहा है जल रहा है, तो रोना नहीं आ रहा था, बस आंखों से पानी निकल रहा था, लेकिन एक्टिंग रोने के जैसा एक्टिंग तो नहीं कर रहा था क्योंकि बहुत जोर से रोना पड़ रहा था। तो डायरेक्टर ने क्या कि एक पूरा दिन का शूटिंग ट्राई करे रुलाने के लिए, मैं तो रो रही नहीं थी, तो क्या करे नागार्जुन को ऐसा खड़े रह के, नागार्जुन का फेस है, मेरा बैक है, तो पूरा बैक को बोले डायरेक्टर बोले शेक करो, तो मैं खाली ऐसा शेक कर रही, तो उस फिल्म में देखे तो ऐसा लग रहा कि जोर जोर से रो रही हूँ लेकिन मैं हंस हंस के शेक कर रही थी। तो पहले एक्सपीरियंस तो ऐसा था क्योंकि एक्टिंग आई वाज नॉट वेरी मच इनटू एक्टिंग, इट वाज वेरी फनी, मुझे अपने आप को देख के आई वाज थिंकिंग आई वाज नॉट अ गुड एक्टर, लेकिन बाद में व्हेन आई वर्क विद लोहित दास इन अ मलयालम मूवी तब आई हैड टू गेट सीरियस विद एक्टिंग। ओके, आपको क्या लगता है कि कौन सी मूवी थी जो ट्विस्ट ला गई, कहीं आपको एक नया मोड मिला इस इंडस्ट्री में, या तो सीधा सवाल कि कौन सी मूवी से आपको लगा कि यस ऑडियंस ने अभी मुझे रिकॉग्नाइज किया है एज एन एक्ट्रेस, नॉट बाजू बाजू में कोई भी एक अलग हीरो था कोस्टार था शायद उसकी वजह से चले होंगे, लेकिन मानिया को खुद को खुद की आइडेंटिटी मिली, वो कौन सी मूवी थी? वो एक मलयालम मूवी था जिसका नाम है जोकर, डायरेक्टर लोहित दास, नेशनल अवार्ड विनर है वो डायरेक्शन में, एंड वो मूवी में क्योंकि हीरोइन बैक रोल था, एंड वो मेरी तीसरी फिल्म थी एक्चुअली, कंप्लीट हिस्ट्री में तीसरी फिल्म थी, और मैं पहले तो दो फिल्म्स क्योंकि मैं तेलुगु में काम कर रही थी उतना सीरियस नहीं थी, क्योंकि वो चुलबुले के रोल्स उतना सीरियस रोल्स नहीं था, लेकिन जब मलयालम में आप तो जानते हैं मलयालम के बहुत अवार्ड विनर्स है एक्टिंग में, थोड़ा सीरियस एंड इट्स अ वेरी यू कैन नॉट एक्ट हिस्टोरिक्स तेलुगु फिल्म्स में थोड़ा ज़्यादा और लाउड है एक्टिंग, लेकिन मलयालम में बहुत सटल, यू हैव टू एक्ट वेरी सटल, एक्सप्रेशंस बहुत सटल करना पड़ता था, तो वो फिल्म में आई हैड अ हीरोइन बैक रोल, तो तब से आई टुक इट सीरियसली, आई थॉट आई हैव टू एक्ट, एंड देन वो जोकर मूवी से पीपल एक्सेप्टेड मी एज एन एक्ट्रेस एंड आई वन द फिल्म क्रिटिक अवार्ड फॉर दैट मूवी। या आपने बहुत सारे अवार्ड्स भी अपने पाले में कर दिए। आपने जो बताया कि मलयालम मूवी का एक अलग फ्लेवर है, yes. उसके जो व्यूअर्स है कुछ अलग चाहते, साउथ की इंडस्ट्री में अगर बात करें साउथ की मूवीज में कन्नड़ा मलयालम तेलुगु और तमिल, शायद मलयालम मूवी इंडस्ट्री जो है वो थोड़ा हटके है कंपेयर टू अदर थ्री लैंग्वेजेस। नाउ ऐसी कौन सी बात आई मानिया में कि कन्नड़ा वालों ने भी मानिया को बुलाया, तमिल फिल्म इंडस्ट्री ने भी मानिया को बुलाया, तेलुगु ने भी बुला लिया, क्या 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 पीआर स्ट्रांग था या सही में टैलेंट था? नहीं मालूम, शायद दोनों का कॉम्बिनेशन था। पीआर तो मैं कभी मैनेजर को नहीं रखी थी, आई डिडंट हैव एनी मैनेजर टू टेक केयर ऑफ माय, इट वाज एक मूवी करने के बाद जो स्प्रेड हुई बात, तो उसके वजह से आई गॉट अनदर मूवी, उसके बाद में आई गॉट अनदर मूवी। एक आई थिंक वन थिंग जो क्रेडिट मैं लेती हूँ, आई लर्न लैंग्वेज इज वेरी फास्ट, तो जैसे मैं तो मेरी मदर टंग तेलुगु है लेकिन मैंने डब की कन्नड़ा में, डब की तमिल में, डब की मलयालम में खुद में, तो इसलिए I had an access to learn language, I had an adaptability to learn languages very fast. So uske wajah se maybe hard work bhi tha saath mein, luck bhi. Yeah, rokunga. Luck tha aur luck ki baat karenge ek chote se break ke baad. Darshak mitro samay tha jo ek viram na mari ek nanak viram baad. विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपनु कार्यक्रम अतिथि में, बात कर रहा है आपने द ब्यूटीफुल स्टार मानिया साथ है। मानिया जी, ब्रेक से पहले आपने बताया कि आप लैंग्वेजेस बहुत जल्दी बाय हार्ट कर लेते, मलयालम तेलुगु कन्नड़ा तमिल, जहां तक मिस्टर पटेल की बात आती है आपके बेटर हाफ वो गुजराती है। दर्शक मित्रों, गुजराती ना एक अचीवमेंट नी अंदर आप उमेरी शकाय કે એક સાઉથની બ્યુટીફુલ હિરોઈનને પણ ગુજરાતી પોતાના પ્રભાવથી પોતાના પક્ષે કરી શક્યા છે, ગુજરાતી ભી બાતે કરતે કે મિસ્ટર પટેલ કે આપ ઉનકે સાથ ભી ઓર વો વહાં સે ક્યા લેંગ્વેજ સીખે કે અભી તક? એક્ચ્યુઅલી અગર મેં મેરે હસબન્ડ જો હે શિકાગો મેં ઉનકે મમ્મી ડેડી સબ શિકાગો મેં હે ઓર હમ દોનો અકેલે ન્યુયોર્ક મનહટન મેં હે, તો बिकॉज ही इज बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन अमेरिका, उनको गुजराती ठीक से नहीं आती है, लेकिन मम्मी पापा को आती है। अगर मैं उनके साथ होती ज्यादा देर तक तो मे बी मैं सीख जाती, लेकिन अभी तो उनको ही ठीक से नहीं आता है, तो मुझे सीख के उनको सिखाना पड़ेगा। खाली इतना आता है कि केम छो मजामा छो, एंड उनको कभी कभी बोलती हूँ तुम्हें बहुत प्रेम करो छो। अलग अलग स्टार डोमिनेटिंग साउथ की फिल्म इंडस्ट्रीज पूरी हटके है,
इंडियन फिल्म इंडस्ट्रीज है जिसमें अलग अलग रीजनल जो भी मूवीज बनती है, जो क्रेज साउथ के ऑडियंस में मिलता है वो शायद कहीं हिंदुस्तान के अलग रीजन में नहीं मिलता। वो डू फील, क्या लगता है कि वो जो भगवान के हिसाब से, देवी के हिसाब से, देव के हिसाब से लोग मानते हैं, क्या ये क्रेजीनेस है? आप उनको जस्टिफाई करते हैं क्या? एक तरफ से आई थिंक इट्स नॉट जस्टिफाइबल, क्योंकि एक नॉर्मल इंसान, हम सभी नॉर्मल इंसान हैं। एक्टर्स इसलिए बने क्योंकि लक के वजह से, हार्डवर्क की वजह से, या किसी और चीज़ के वजह से वी बिकम एक्टर्स। हम लोग थोड़ी भगवान है, भगवान तो नहीं है और इतने ग्रेट भी नहीं है, हम सब एक ही जैसे हैं। लेकिन आई थिंक वो जो नॉर्मल मास पीपल होते हैं, जो नॉर्मल एक्चुअली हम लोगों की पिक्चर चलती है तो मासेस की वजह से ही चलती है। उन्होंने वो टिकट बाय करते हैं, हम लोगों को जो है नॉर्मल इंसान से स्टार्स बना देते हैं। लेकिन उन लोगों के शायद इट्स अ काइंड ऑफ कल्चरल थिंग कि वो लोग सोचते कि पर्दे पे देखते हैं, यू कांट सी देम डायरेक्टली, सो देर लाइक गॉड्स, देर नॉट लाइक इजिली एक्सेसिबल। तो शायद उसकी वजह से, बट जस्टिफाइबल इन अ वे, हाँ जस्टिफाइबल, बिकॉज फॉर देम आई थिंक उनको थोड़ा हैप्पीनेस मिल जाती है कि ऐसा सोचे कि ये लोग देर लाइक बिग पीपल एंड ऑल दैट स्टफ। नाउ नाउ माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो भी स्टार्स है वहां के, लाखों फॉलोअर जिन स्टार्स के है जैसे कि आपके, वो कई बार देखा गया है ऑडियंस के इमोशन के साथ खेलते हैं। लाइक हाउ? लाइक वंस दे स्टूड इन इलेक्शन, यस। क्या क्या ये इमोशन के साथ खिलवाड़ नहीं है क्या? है वो तो, आई डोंट थिंक एक्टर्स शुड बी पॉलिटिशियंस, आई थिंक दे शुड बी कंप्लीटली डिफरेंट थिंग्स। एक्टर्स यू कैन नॉट, आई डोंट थिंक, पर्सनली आई फील एन एक्टर कैन नॉट टेक the responsibility of being a politician. Being a politician is a very different kind of field. Just because hum logon ko popularity hai, people follow karte hai, iska matlab ye nahi ki hum log we take advantage of that. If you have to be a politician, you have to get into a different route, learn what the ropes are of being a politician, to how to be a good politician, to take care of the country, and then you can be a politician. Not just based on the popularity, kyunki itne log hamare followers hai to isliye hum politician ban jaye. I think I don't agree with that at all. मान्या जी, किसको किसको आप इतने सारे स्टार्स के साथ काम किए, मुझे मालूम है कि आप किसी एक का नाम देना नहीं चाहेंगे, फिर भी अगर मैं फोर्सफुली आपको पूछूं, कौन सा ऐसा हीरो है जिसके साथ काम करने में आपको लगता था कि यस ही इज अ प्रॉपर पर्सन, जिसके साथ मेरी केमिस्ट्री, एक एक्टिंग के हिसाब से केमिस्ट्री मेरी फिट बैठती थी? केमिस्ट्री मेरी बहुत फिट हुई दिलीप के साथ, मलयालम के दिलीप के साथ, और कनाडा में शास्त्री बोल के एक बड़ा, बहुत बड़ा हिट हुआ था दर्शन के साथ। सो एक एक लैंग्वेज में दूसरे दूसरे हीरोज है, क्योंकि आई कैन नॉट इक्वलाइज ऑल द हीरोज बिकॉज आर डिफरेंट डिफरेंट हीरोज। तो तेलुगु में मेरे शिवाजी के नाम के साथ एक एक्टर के साथ केमिस्ट्री जमी थी। लेकिन जो मैं पर्सनली बहुत बहुत फेवरेट है मेरे एक्टर, मम्मूटी के साथ। मम्मूटी के साथ मैंने 3 फिल्म की है, और उनके जैसा तो मैंने, ही इज़ अ परफेक्ट जेंटलमैन, अ परफेक्ट एक्टर, और मैं एक्चुअली उनके एज और मेरी डैडी के एज के हैं, लेकिन फिर भी दे मेड मी लुक लाइक हिज वाइफ इन द फिल्म। सो वो केमिस्ट्री वाज वेरी डिफिकल्ट टू अचीव। ये सवाल मेरे हिसाब से सब लोग जानना भी चाहेंगे, जो लोग शायद साउथ की फिल्म इंडस्ट्रीज को थोड़ा बहुत जानते हैं, जिन्होंने लुत्फ भी लिया है। साउथ की इंडस्ट्री में ज्यादातर ये देखा जाता है, जैसे आपने बताया मम्मूटी जी के बारे में, मम्मूटी आपने बताया कि मेरे फादर की एज के हैं, ज्यादातर ये देखा जाता है कि साउथ की मूवी में हीरो होता है वो करीबन डबल एज का होता है हीरोइन से, फिर भी एक्सेप्ट कर लेते वहां से। हाँ, वो तो वो सुपरस्टार्स है। जो मैं वर्षा बोल के एक फिल्म करी थी कनाडा में, वो हीरो भी ही वाज डबल माय एज, लेकिन पीपल सी हिम एज, आपने जो बोले थे गॉड के जैसा, वो लोग दे आर लाइक सुपरस्टार्स, उनकी एज का तो इट्स जस्ट एरेस्ड। नाउ नाउ एज की बात निकली तो साउथ की बात निकले, रजनीकांत की बात ना करें तो मेरे हिसाब से प्रोग्राम अधूरा रहेगा। व्हाट्स योर पर्सनल ओपिनियन अबाउट मिस्टर रजनीकांत? आई थिंक ही इज अ सुपरस्टार, ही इज अ सुपरस्टार इन हिज ओन राइट। एंड मैं भी जब बचपन में उनकी फिल्में देखती थी, मैं भी हैरान हूँ, मैं भी वो लुंगी को ऐसा ऐसा करना ट्राई कर रही थी और ऐसा बुलेट को रोकना, आई मीन इट्स लाइक इट्स, ही इज अ सुपर हीरो, उनको ही इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ स्टार। नॉट आई थिंक, आई फील कमला हासन इज मोर ऑफ एन एक्टर एंड रजनीकांत इज मोर ऑफ अ सुपर स्टार, सो दे आर डिफरेंट काइंड ऑफ, लाइक हाउ आमिर खान इज एन एक्टर एंड शाहरुख खान इज अ सुपर स्टार, आई थिंक सिमिलर वे। ओके, हैव यू ट्राइड फॉर हिंदी मूवीज अर्लियर?
No, I did not try for Hindi movies at all because I had my hands full with South Indian films. और जो मेरी शादी भी हुई बहुत suddenly हुई. I was not expecting to get married. तो मैं सोची थी maybe we can try a Hindi movie later on, but before that I just got married. So आपको लगता है कि शादी के बाद ये इंडस्ट्री वाले करने नहीं देते या आपके बेटर ऑफ करने नहीं देते? नॉर्मली आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट पर्टिकुलर यू, लेकिन जनरल जो भी हीरोइन होती है, क्या क्या लगता है कि इंडस्ट्री वाले शादी करने के बाद हीरोइन को एक्सेप्ट नहीं करते? नहीं ऐसे नहीं, आई थिंक शादी होने से पहले ये जो फैंस होते हैं उनके आइडलाइज करते हैं, आई वांट अ वाइफ लाइक दिस, आई वांट माय गर्लफ्रेंड टू बी लाइक दिस. हीरोइन को देख के उनको लगता है कि मेरी बीवी ऐसे होनी चाहिए और मेरी गर्लफ्रेंड ऐसी होनी चाहिए, लेकिन शादी होने के बाद शायद वो फैंटेसी चली जाती है, तो थोड़ा सा आई थिंक इमेज चेंज हो जाती है. बट आई डोंट थिंक दे स्टॉप, ऐसा कम तो नहीं, काजोल कर रही है और एवरीबडी इज डूइंग मूवीज, सो ऐसा आई डोंट थिंक इट स्टॉप्स. और मेरे लाइफ में देखे गए तो माय हस्बैंड डजंट हैव एनी प्रॉब्लम्स, ही सेड तुझे करनी है तो कर लेना, लेकिन मेरी क्या प्रॉब्लम है, ही इज इन यूएस, ही इज इन अमेरिका, वी लिव इन न्यूयॉर्क, तो उतने दूर यहाँ पे तीन तीन चार चार महीने के लिए, आई डोंट वांट टू लीव हिम अलोन एंड कम हियर, आई लव हिम टू मच सो आई वांट टू स्टे विद हिम. लेकिन आई गॉट एन ऑफर न्यूयॉर्क में जो शूटिंग था करने के लिए एक मलयालम मूवी, लेकिन अभी आई एम डूइंग माई MBA सो आई कैन नॉट डू इट, लेकिन फ्यूचर में आई डेफिनेटली वांट टू डायरेक्ट अ मूवी. यहां रोकूंगा फिर से एक बार. दर्शक मित्रों फरी एक बार समय थयो छे विराम नो, वात करीशु विराम बाद मानिया साथे. विराम बाद फरी एक बार स्वागत छे आपनु कार्यक्रम अतिथि मां. खास करके मलयालम हमारे जो भी व्यूअर है उनके लिए एक सवाल. आपने मम्मूटी के बारे में बहुत बताया, व्हाट्स अबाउट मोहनलाल जी? I haven't worked with Mohanlal ji, so I don't know. I worked with Mammootty ji's ke saath, Suresh Gopi, all the heroes of Malayalam, but I never worked with Mohanlal. So I think he's a good actor, but my favorite is Mammootty. Okay, Mania ji, shaadi se pehle Satya ji ne aapki movie dekhi thi? Nahin. Movie dekhke kaise wo mail kahan se ho gaya ye? Accidentally mile the. Wo he was in touch with my sister. मेल के जरिए थ्रू ई मेल्स एंड स्टफ बिकॉज दे हैड मोर इन कॉमन टू टॉक टू. ही इज़ अ फाइनेंशियल प्रोफेशनल इन न्यूयॉर्क, तो वैसे उन दोनों के टच में थे. तो मैं जब अटलांटा गई थी तो माई सिस्टर से मेरे फ्रेंड है ऐसा बात कर लेना कभी, जस्ट कौन टॉक टू हम कैजुअली से, तो ऐसे जस्ट कैजुअली ऐसे फोन पे बात कर ली और ऐसे बात हो गई. लेकिन उन्होंने मेरी फिल्म नहीं देखी थी, उन्होंने वो तो हिंदी फिल्म भी नहीं देखते, तो देखने का ही डिडंट इवन नो दैट आई वाज एन एक्ट्रेस, नहीं मालूम था उनको. तो क्या सही में मूवी में जैसे होता है ऐसे ही हो गया था लव स्टोरी? सही हो गया लव स्टोरी, ऐसे ही हो गया. Who has proposed first? He proposed. After we met, थोड़ी दिन तक हम लोगों की बातचीत चली फोन पे, तो हम लोग दोनों भी जो ढूंढ रहे थे एक स्पाउस के एक दूसरे लाइफ पार्टनर के मामले में जो भी ढूंढ रहे थे, मैं माय मेन प्रायोरिटी वाज माय हस्बैंड हैज टू बी स्पिरिचुअल, ही हैज टू बी अ गुड ह्यूमन बीइंग, और उनके माइंड में भी वही था माय वाइफ हैज टू बी अ स्पिरिचुअल पर्सन. तो जब बात कर रहे थे तो वी रियलाइज कि दोनों में ये है. एंड इवन द फर्स्ट डे व्हेन वी मेट वी वेंट फॉर अ ड्राइव, एंड वो पहले इंसान है जो ही इज अ मैथ गीक, वो तो ही हैज अ मास्टर्स इन मैथ, ही हैज ही इज लाइक ही इज गेटिंग हिज PhD इन प्योर मैथ एंड ऑल दैट, तो बट ही नोज हाउ टू डांस साल्सा. सो आई वाज लाइक जो आदमी मैथ पढ़ सकता है और डांस भी कर सकता है वैसे कॉम्बिनेशन, और स्पिरिचुअल भी है. तो वी डांस्ड इन द फील्ड्स, एक साल्सा नंबर ही ट्विस्टेड मी एंड अराउंड, इट वाज सो रोमांटिक, आई वाज लाइक गिर गई. मैं तो सोची अगर शादी करना है तो इनके साथ ही करना है. देन दैट वाज इट, एंड देन आफ्टर 3-4 डेज ही प्रपोज्ड इन ही टुक मी टू हिज हाउस, और मैंने पापा को पटाया रसम बना के. तो अच्छा साउथ इंडियन का स्पाइसी रसम टमाटर डाल के बनाई, तो पापा तो गिर गए, पापा तो ये अच्छी बहू, दिस गर्ल इज सो क्यूट, बहू बनाई तो कितना अच्छा होगा, शी वाज लाइक फीलिंग दैट. एंड आफ्टर 3 डेज वी वेंट फॉर अ वॉक, एंड व्हेन वी वेंट फॉर अ वॉक इट वाज लाइक वेरी रोमांटिक, इट वाज अ स्टार नाइट, फुल मून था. तो ही प्रपोज्ड, ही सेड विल यू मैरी मी, एंड आई वाज लाइक Wow, I said you did not spend any moment, single moment, na, to say yes. No, I didn't even spend a second. I was like, he said, "Will you marry me?" I was like, "Huh." That was it. That was it. Okay. You said about spirituality. What do you feel? Because India is known. Hindustan ke baar agar dekha jaye, to Hindustan jana jata hai spirituality ke baare mein. But what is your experience? Kya? Apko lagta hai ki aajkal ke youth mein spirituality kam hoti ja rahi hai? Yes,
और मुझे लगता है कि यहाँ वहाँ यूएस में दे आर ट्राइंग टू कीप द इंडियन बॉन्ड स्ट्रॉन्गर. मैं जो बच्चे देखती हूँ यूएस में जो पढ़ते भी हैं, इंडियन डांस भी सीखते हैं और पूजा भी करते हैं, लेकिन यहाँ के सम पीपल हुम आई हैव मेट बॉयज आर मोर इनटू पब्स जाना, आई मीन स्मोकिंग ड्रिंकिंग एंड ऑल दैट स्टफ. आई डोंट लाइक दैट. आई थिंक इंडिया हैज़ अ स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअलिटी एंड वी आर इन एस्पेशली इन आवर यूथ. आई थिंक हम लोगों को वो जारी रखनी है, हम लोगों को स्ट्रांगली वी हैव टू स्टिक टू स्पिरिचुअलिटी बिकॉज I think nothing is more important in life than being having that strong spirituality, which makes you a stronger and a better person. Now, my straight question to you: कहीं आपको लगता है कि आजकल की फिल्म इंडस्ट्रीज में जो फिल्म बनती है, क्या वो यूथ को मिसगाइड करती है, स्पिरिचुअलिटी से कहीं डाइवर्सिफाई करती है? थोड़े फिल्म्स, yes. Some films, yes, but some films are really, really good. I really enjoy working. I mean, seeing some certain kind of films, but some films thode violence zyada and they jo villain ko promote karti hai achhe ke jaisa, jo peena, khana, pubbing jana aur girls ko flirt karna, they promote it as like a macho kind of thing. That is very misleading. That's not the kind of person you would want to marry. And yes, that's very misleading sometimes. Okay, same way. Sex without sex. कोई डायरेक्टर सोच नहीं सकता कि मेरी फिल्म इसके बिना हिट जाएगी. क्या ये फॉर्मूला जब आप काम करते थे उस वक्त भी था, उससे पहले भी था, आज की तारीख में भी है, आने वाले दिनों में भी रहेगा? व्हाट डू यू फील कि ये कॉम्बिनेशन जो होता है, आपने बताया कि वायलेंस है, सेक्स है, क्या उसको निकाल के फिल्म वाले फिल्म नहीं बना सकते? बना सकते. जब हम गाली देते यहां बैठे बैठे कि ये नहीं होना चाहिए, स्पिरिचुअल सबको होना चाहिए, लेकिन जिस को फॉलो करती है हमारी यंग जनरेशन, वहीं से उसको कुछ अलग फीडिंग हो रहा है. यस, दैट्स ट्रू. आई थिंक बना सकते हैं, अच्छे फिल्म बना सकते हैं. देर आर वेरी गुड फिल्म्स व्हिच आई मेड. गांधी वाज मेड, दैट वाज अ बिग, वेरी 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 बिग हिट. आई मीन देर आर फिल्म्स व्हिच यू कैन मेक विदाउट. बट अगर बताना भी है, सेक्स और वायलेंस बताना भी है, बताओ कि जैसा सही है, लाइक इट इज रॉन्ग. डोंट ट्राई टू हीरो जैसा, अभी खलनायक जैसा मूवी है, डोंट ट्राई टू say that the person who is, sex and violence is a good thing. Sex is, yeah, it's fine, but it's not a bad thing. I don't say sex is a bad thing, because when you marry, it's a different, it becomes love. It's love making, it's not sex anymore. But don't try to portray violence and all these bad things as a good thing, which inspires people, the younger generation, to be like that. I think that is wrong. And we can make good movies without showing all that stuff. हमारे पहले जमाने के तो फिल्म ऐसे नहीं थे. अभी श्री 420, आवारा सब देखे तो देवर ब्यूटिफुल मूवीज. अभी भी मैं देखती हूँ वो फिल्म, उसमें तो कुछ नहीं था. देर वॉज नो वायलेंस, देर वॉज नो गाली, देर वॉज नो नथिंग नहीं था. एंड कभी कभी जब फैमिली के साथ बैठते ना, बहुत इनकन्वीनियंट लगता है वैसा डायलॉग्स देखे, वैसा सीन्स देखे. तो आई थिंक हमारे इंडियन संस्कृति में आई डोंट थिंक वी शुड हैव ऑल दैट काइंड ऑफ मूवी. ओके मानिया जी, थोड़े फ्लैशबैक में चले जाते हैं. फ्लैशबैक, एक सेकंड के लिए आंख बंद करें तो बचपन का कौन सा इंसिडेंट याद आता है? बचपन में मैं बहुत बहुत, आई वाज वेरी मिस्चीवस. वो इंसिडेंट याद आया था जब वे छोटे बच्चों की शॉर्ट्स खींच देती थी क्योंकि वो बॉयज छोटे जो इलास्टिक के शॉर्ट्स पहनते तो खींचे तो इतना रोते थे, तो मजा आता था उसमें. ओके ओके, डांट भी पड़ती होगी? बहुत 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 मार भी खाया मम्मी से. पापा तो कभी नहीं मारे, मम्मी तो मार के बाथरूम में बंद कर देते थे क्योंकि कॉकरोच से डर था बहुत. सो बहुत मार खाया है बचपन में. फूड डिश कौन सी पसंद है बानिया जी को? खाना तो सब खाना पसंद है. मैं बहुत, आई एम अ बिग फूडी. माय फेवरेट, एक नहीं बोल सकती मैं, हर खाना पसंद है. स्पाइसी खाना बहुत पसंद है और मेरी माय मदर इन लॉ मेक्स लवली गुजराती फूड, तो बहुत पसंद है. क्या गुजराती में क्या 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 बनाते? एक नाम कहा मुझे, बाकरी पसंद है और वो सब्जी बनाते, वो उसका नाम भूल गई, सब मिक्स करके जो बनाते. यस यस, आई लाइक दैट. और कुछ भी स्पाइसी चीज बहुत पसंद है. और स्वीट में रसमलाई आई लाइक अलॉट. मैं तो 1 kg रसमलाई खा लूं. चलो चलो, मूवी मूवी में वापस आने का इरादा आपने बताया कि अगर कोई अच्छा ऑफर मिला, जैसे कि आपने बताया कि सत्या भी शायद उसको कोई एतराज नहीं है, लेकिन यू आर लुकिंग फॉर गुड ऑफर. या इफ इट्स अ नाइस मूवी एंड इफ आई एम कंफर्टेबल विद द पीपल, क्योंकि इट्स मूवी करने के टाइम बहुत जरूरी है कि यूनिट पूरा अच्छा फ्रेंडली हो. तो माई मेन, हमेशा से जब से काम कर रही हूँ, माई मेन प्रायोरिटी वॉज आई फील कम्फर्टेबल विद एंटायर यूनिट. अगर कोई ऐसा मिले तो डेफिनेटली आई विल वर्क. स्पिरिचुअलिटी में बहुत आप बिलीव करते हैं. हिंदुस्तान में बहुत सारे स्पिरिचुअल गुरु पिछले 10-15 सालों में अचानक बाहर आ गए और नीचे भी गिर रहे हैं. हाँ, नीचे भी गिर रहे. क्या लगता है कि इतना सारा फ्लो जो बाहर आ रहा है, सही में इस देश को
सुपर पावर बना सकते हैं, ये जिस तरह से शिविर हो रही है, आप ये नहीं करो, आगे श्री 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 लग जाता है, पीछे पप्पू धदू लग जाता है, गुरु जी नहीं गुरु जी गुरु जी लग जाता है। नहीं आई डोंट बिलीव इन ऑल दैट. मैं तो आई बिलीव इन बीइंग अ गुड पर्सन. अगर अच्छे इंसान हो, अच्छे काम करो, जानबूझ के तो बुरा मत करो, क्योंकि हम सब इंसान ही हैं, गलत काम तो करते ही हैं. जानबूझ के कोई बुराई मत करो तो अच्छा होता ही है. ऐसा श्री श्री लगाने से, गुरु जी के इतने पैसे देने से, ऐसा कुछ नहीं होता है. व्हाट इज योर पर्सनल ओपिनियन अबाउट इंडियन पॉलिटिशियंस? आई विश, आई प्रे द करप्शन कम्स डाउन. Because if India, see China, China is like growing so fast, and China, we would have been in China's position if we did not have so much of corruption in politics. And I wish, I pray that the corruption comes down and India will really come to the top. अगर अगर आपको परफॉर्म करना बताए कि आपको स्टेट परफॉर्म करना है, कौन से तीन, कौन ऐसे तीन अभी आज की डेट में आप तीन लोगों को पसंद करेंगे कि इस तीन के सामने मैं परफॉर्म करूंगी, अभी अगर करूंगी, तीन नाम देने, सिर्फ तीन लोग ऑडियंस में बैठे, तीन लोग ऑडियंस में बैठे, किस तीन के सामने आप परफॉर्म करना चाहूंगी? लाइक यू वांट एक्टर्स या कोई भी? एज यू लाइक. मेरे पति फर्स्ट, एंड मेरी माय फैमिली तो सीन मी एक्टिंग, एंड मे बी मेरे पति के फैमिली, बिकॉज उन्होंने तो ओनली तीन, सिर्फ तीन. ओके, माय हस्बैंड अमिताभ बच्चन, एंड तीसरा कौन? एक आदमी, एक ही नाम नहीं सूझ रहा है कोई भी. उनके साथ आप बैठ जाइए, तीन पूरे. हाँ, बस हो जाएगा. और विश यू ऑल द बेस्ट. दर्शक मित्रों, आती वात मानिया जी साथे नहीं. आशा रखे कि तेमनी जे इच्छा छे कि फरी पाछा लग्न बाद, अने अगेन इट्स अ मैटर ऑफ प्राउड के सत्या पटेल गुजराती ने चूज कर्या छे. गुजराती भोजन घणु पसंद छे, धीरे धीरे ट्राई करी रह्या छे. त्रण सेंटेंसीस माथी हवे आवनारा दिवसोमां मळीशुं, त्यारे कदाच वधु सेंटेंसीस तेमनी साथे वात करीशुं गुजरातीमां. પણ જે ફિલ્મમાં આવવાની વાત છે તેમની, તે આશા જલ્દીથી પૂર્ણ થાય. તેમને જેવી ઈચ્છા છે તેવો રોલ પણ તેમને મળી જાય, પ્રોપર જે ટીમ જોઈએ છે, યુનિટ જોઈએ તેવું પણ મળી જાય. અને આશા રાખીએ કે આ એક બ્યુટીફુલ ફેસ ફરી એક વખત આપણને સ્ક્રીન પર દેખાય. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. થેન્ક યુ વેરી મચ. થેન્ક્સ અ લોટ. થેન્ક્સ અ લોટ. જય શ્રી કૃષ્ણ.